करोड़ों देशवासियों के फोन में एक सायरन बजा, जिससे हर कोई डर गया। लेकिन डरने की कोई बात नहीं है। दरअसल आपको बता देते हैं, भारत सरकार ने स्वदेशी तकनीक का उपयोग करते हुए सेल ब्रॉडकास्ट सेवा शुरू की है, जिससे कि नागरिकों को आपदा की तत्काल सूचना मिल सकेगी। सतर्क नागरिक सुरक्षित राष्ट्र। इस संदेश को प्राप्त करने पर जनता को कोई कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं है। ये एक परीक्षण संदेश है भारत सरकार के द्वारा, और इसीलिए आज सभी यानी कि करोड़ों देशवासियों के फोन पर ये सायरन बजा। और आप इस तस्वीर को देख सकते हैं किस तरीके से इसमें एक नोटिफिकेशन आया है, एक मैसेज आया है, और मैसेज में ये साफ लिखा गया है कि डरने की कोई जरूरत नहीं है। ये भारत सरकार के द्वारा अलर्ट करने के लिए, यानी कि किसी भी तरीके की आपदा आती है तो तुरंत ही आपको सायरन के जरिए सूचना मिल जाएगी।